તો હરિયાણાના મુખ્યમંત્રી નાયબસિંહ સૈની અને કેન્દ્રીય મંત્રી મનોહરલાલ ખટ્ટર જામનગર વન મુલાકાત બાદ પરત રવાના થયા હતા વનતારાની મુલાકાત બાદ તેઓએ અનંત અંબાણી દ્વારા બનાવવામાં આવેલા વનતારામાં પ્રાણીઓ માટે કરવામાં આવતી કામગીરીની પ્રશંસા કરી હતી આ પ્રવાસ દરમિયાન તેઓએ ઉદ્યોગપતિ અંબાણીના મહેમાન તરીકે રોકાણ કર્યું હતું વનતારાથી પ્રેરિત થઈને હરિયાણા અને ગુડગાંવ પણ સફારી સરકાર બનશે વનતારામાં પ્રાણી માટે ખૂબ જ પ્રશંસનીય કામગીરી થઈ રહી છે वन तारा का जो ये एक सफारी जो बना है इसको बनाया है हमारे मुकेश अम्बानी जी के बेटे ने अनंत अम्बानी जी ने तो उस सारे की हमने पहले बहुत से ख्याति सुनी थी सुनी थी हमने हरियाणा में एक इसी प्रकार की वंस जो जंगल सफारी बनाने का एक प्रोजेक्ट हाथ में लिया है लेकिन उसके लिए तीन चार जगह हमने जो सफारी देखी है उसमें ये भी देखी है एक शारजा की सफारी जो हम देख के आए थे तो अन्य भी कई सफारी का वर्णन हमको सुना है लेकिन दिल्ली के बहुत निकट गुरुग्राम के आसपास एक दस हज़ार एकड़ का सफारी बनाने का हमारा जो कार्यक्रम है उसको क्या क्या प्रोजेक्ट्स में लिए जाए ये सब देखने के लिए आए थे और हमने हरियाणा के अंदर जंगल सफारी क्योंकि जो हमारा एन का एरिया है एन के एरिया के अंदर बहुत सारे लाखों की संख्या में लोग वहाँ पर रहते हैं कि उनको एक ऐसा केंद्र अच्छा केंद्र घूमने के लिए मिले जहाँ पर हमारे हर प्रकार का जानवर और वहाँ पर पक्षी वहाँ पर मौजूद हों उसको लेकर के आज ये वन तारा हम देखने के लिए आए थे कि उस दिशा में हम वहाँ पर जंगल सफारी में वो काम कर सकें उसके लिए जब हम यहाँ देखने के लिए आए हैं तो बहुत अच्छा यहाँ पर लगा है यहाँ का